Welcome to online math school. Pythagoras theorem by similarity. In right angle triangle, square of hypotenuse is equal to square of the sum of other two sides. In triangle ABC, angle ABC is 90 degree given. To prove AC square is equal to AB square plus BC square, right? Construction: BD perpendicular to AC, A dash D dash C. Proof: in triangle ADB and triangle ABC, पहला triangle कौन सा है? Right angle triangle ADB and second triangle ABC. Here ADB congruent to ABC each 90 degree. Each right angle, right, that is 90 degree. Angle BAD, that is angle A, congruent to angle CAB, same angle, a common angle. Two angles are equal, then A test of similarity. These triangles are similar, therefore triangle ADB is similar to triangle ABC by A test of similarity. If triangles are similar, sides are proportional. लेकिन इधर क्या करना है, हमें BD का रेशियो लेना नहीं, इसका मतलब यार DB का रेशियो लेना नहीं, बाकी कुछ नहीं. AB upon AC is equal to what? AD upon AB. AB upon AC is equal to AD upon AB. Corresponding side of similar triangles, right? Corresponding, the triangle are similar, sides are proportional. Take cross multiplication. AB square is equal to AC into AD from 3. In triangle BDC and triangle ABC, angle BDC congruent to ABC is 90 degree. Angle BCD congruent to ACB, common angle. Therefore, triangle BDC is similar to triangle ABC by A test of similarity. If the triangle are similar, sides are proportional. Here also BD ka ratio matlo, right? BC upon AC, right? BC upon AC is equal to DC upon BC, right? If the triangle are similar, sides are proportional. Corresponding side of similar triangle, okay? Take cross multiplication, what you get? BC into BC, BC square is equal to AC into DC. Equation 4th or equation 8. इसका एडिशन करो, यू गेट द आंसर, राइट? ए बी स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर, दैट इज आर एच एस का एडिशन. नाउ ए बी स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर इज इक्वल टू ए सी इंटू ए डी प्लस ए सी इंटू डी सी. ए सी कॉमन निकालो, राइट? तो क्या मिल गया? ए सी इंटू ब्रैकेट ए बी स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर, ए सी इंटू ब्रैकेट ए डी प्लस डी सी. सम करो, ए डी plus DC, that is AC betweenness, right? Therefore AC into AC, right? AD plus DC, that is AC, right? A dash D dash C, AC into AC, AC square, that's your answer. Okay, therefore AB square plus BC square is equal to AC square, or you can say that AC square is equal to AB square plus BC square, that's your answer. Okay, hello student, welcome to online math school. Problem set 2, question number 13. In triangle ABC, AD is perpendicular to BC, C dash D dash B, BD
इज इक्वल टू थ्री टाइम्स सी डी, देन प्रूव दैट टू ए बी स्क्वेयर इज इक्वल टू ए सी स्क्वेयर प्लस बी सी स्क्वेयर, प्रूव दैट टू ए बी स्क्वेयर इज इक्वल टू ए सी स्क्वेयर प्लस बी सी स्क्वेयर, राइट। हम कैसे प्रूव करेंगे, ए टू ए सी स्क्वेयर इधर ले तो क्या हो गया, माइनस हो जाएगा, दैट इज टू ए बी स्क्वेयर माइनस टू ए सी स्क्वेयर इज इक्वल टू बी सी स्क्वेयर। समझ में आया क्या किया? अगर मैं टू कॉमन निकाल तो मुझे क्या मिलेगा अंदर, ए बी स्क्वेयर माइनस ए सी स्क्वेयर ए मिलेगा, दैट इज इक्वल टू बी सी स्क्वेयर, राइट। ये समझ में आया? तो ये बात इंपॉर्टेंट है कि मुझे क्या करना चाहिए, मुझे पहले ए बी स्क्वेयर निकालना है, उसके बाद ए सी स्क्वेयर निकालना है, उसके बाद उसका सब्ट्रैक्शन लेना है, बस बाकी कुछ नहीं। ये आपका थिंकिंग होना चाहिए, राइट। तो ये समझना भी बहुत जरूरी है। चलो कोई बात नहीं, हम एग्जांपल कैसे सॉल्व करते देखते हैं। प्रूफ, व्हाट इज गिवन, डी बी इज इक्वल टू थ्री टाइम्स सी डी गिवन दिया है हमें, राइट। व्हाट इज बी सी, बी सी इज नथिंग बट डी बी प्लस सी डी, और बी डी प्लस सी डी इज इक्वल टू बी सी, बी डैश डी डैश सी, सब्स्टिट्यूट वैल्यू बी डी इज इक्वल टू थ्री सी डी, व्हाट यू गेट, थ्री सी डी प्लस सी डी इज इक्वल टू बी सी, दैट इज फोर सी डी इज इक्वल टू बी सी, व्हाट इज सी डी, सी डी इज इक्वल टू वन बाय फोर बी सी, ये पहला पार्ट हमारा हो गया। देन मुझे ए बी स्क्वायर निकाला है तो ट्रायंगल ए डी बी का सोचना जरूरी है, राइट। इन ट्रायंगल ए डी बी, डी इज 90 डिग्री, बाय पाइथागोरस थ्योरम ए बी स्क्वायर इज इक्वल टू ए डी स्क्वायर प्लस बी डी स्क्वायर और डी बी स्क्वायर, पाइथागोरस थ्योरम, राइट। इन ट्रायंगल ए डी सी, डी इज 90 डिग्री, ए सी स्क्वायर इज इक्वल टू ए डी स्क्वायर प्लस सी डी स्क्वायर, पाइथागोरस थ्योरम, राइट। इक्वेशन टू में से इक्वेशन थ्री माइनस करना है क्योंकि मुझे ए बी स्क्वायर माइनस ए सी स्क्वायर निकालना था, राइट। ए बी स्क्वायर माइनस ए सी स्क्वायर इज इक्वल टू ए डी स्क्वायर प्लस डी बी स्क्वायर, माइनस साइन चेंज करो, माइनस ए डी स्क्वायर माइनस सी डी स्क्वायर, राइट। इक्वेशन टू में से इक्वेशन थ्री क्या किया मैंने, माइनस किया, राइट। अभी ये माइनस ए डी स्क्वायर को प्लस ए डी स्क्वायर जाएगा, तो वॉट इज लेफ्ट, ए बी स्क्वायर माइनस ए सी स्क्वायर इज इक्वल टू डी बी स्क्वायर माइनस सी डी स्क्वायर, बट वॉट इज डी बी, डी बी इज नथिंग बट थ्री टाइम्स सी डी गिवन, सब्स्टिट्यूट हियर, थ्री टाइम्स सी डी ब्रैकेट स्क्वायर इज इक्वल माइनस सी डी स्क्वायर, थ्री टाइम्स सी डी ब्रैकेट स्क्वायर माइनस सी डी स्क्वायर, तो नाइन सी डी स्क्वायर माइनस सी डी स्क्वायर, वॉट यू गेट, नाइन सी डी स्क्वायर माइनस सी डी स्क्वायर, दैट इज एट सी डी स्क्वायर, राइट। Therefore, AB square minus AC square is equal to 8CD square. What is CD? 1 by 4BC. Substitute here. AB square minus AC square is equal to 8 into 1 by 4BC square. 1 by 4BC square, that is 8 into what here? 1 by 4, 1 ka square 1, 4 ka 16, 1 by 16BC square. From 1, you have to substitute here, right? CD square as 1 by 4BC square and solve it. ए बी स्क्वायर माइनस ए सी स्क्वायर इज इक्वल टू 8 इंटू 1 बाय 16 बी सी स्क्वायर, 8 वन जा 8, 8 टू जा 16, देन व्हाट इज गेट, ए बी स्क्वायर माइनस ए सी स्क्वायर इज इक्वल टू 1 बाय 2 बी सी स्क्वायर, राइट। ए बी स्क्वायर माइनस ए सी स्क्वायर इज इक्वल टू 1 बाय 2 बी सी स्क्वायर, थ्रू आउट मल्टीपल बाय 2, व्हाट यू गेट, ए बी 2 ए बी स्क्वायर माइनस 2ac square is equal to bc square, ये माइनस है इधर प्लस हो जाएगा, दैट्स योर आंसर, 2ab square is equal to 2ac square plus bc square, राइट। ये आंसर था ना। थैंक यू माय डियर्स।